कानों में बजती रहती है सीटी, तो करें ये सरल उपाय। 8. इस समस्या के लिए धनिया की चाय काफी फायदेमंद है। यह चाय बनाने के लिए साबुत धनिया का इस्तेमाल करें। 2. इस समस्या से बचने के लिए नियमित एक्सरसाइज करें। 3. एक्सरसाइज के लिए किसी एक्सपर्ट की सलाह ले सकते हैं। 4. तुलसी की चाय भी इस समस्या के लिए फायदेमंद है। 5. साथ ही आप अदरक की चाय का भी सेवन कर सकते हैं। 6. सेब के सिरके के इस्तेमाल से भी टिनिटस की समस्या दूर हो सकती है। 7. ज्यादा समस्या होने पर आप डॉक्टर को जरूर दिखाएं। चैनल की जानकारी अच्छी लगती है तो सबसे शेयर करें।